Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Today I'm going to discuss about JE questions paper. Okay, काफी students की comments आ रहे थे JE से related questions upload कीजिए. So here you can see first which of the following material does not allow the current to flow in? Conductor, insulator, semiconductor, superconductor. Correct answer is insulator because insulator is a electrical material whose internal electric charges do not flow freely. Means insulator क्या है? एक electrical material है जो current को flow नहीं होने देता है. Okay? Second is how much power in watt will be dissipated via 5 ohm resistor in which the value of current is 2 ampere. Here we will find power. यहाँ आपको power find करनी है, resistor given है and current given है. Okay? जब आपको पावर फाइंड करनी है, रेजिस्टेंस एंड करंट गिवन हो, सब फॉर्मूला फाइंड कर लीजिए, आप अच्छे से याद कर लीजिए, P equal I square R. Then put the value P equal 2 square into 5, then we will get 20 watt. Okay, correct answer is 20 watt. Now third question is what is the value of current in ampere for the given junction? Okay, आपको एक डायग्राम गिवन है, आपको करंट फाइंड करना है. मैं KCL का फंडा ऑलरेडी बता चुकी हूँ. इनकमिंग करंट इक्वल टू आउटगोइंग करंट. देन आप ओ पॉइंट पर देख सकते हैं क्या करंट एंटर कर रहा है एंड विच करंट इज लीविंग. ओके, हियर I1, I3 एंड I5 दीज आर आउटगोइंग करंट एंड I2, I4, I6 इनकमिंग करंट. ओके, मीन्स KCL का फंडा आपने लगाया है इनकमिंग करंट इक्वल टू आउटगोइंग करंट. देन पुट द वैल्यू I1 इज 4, I3 इज 3 एंड I5 इज 8 एंड I2 इज 2, I4 आपको फाइंड करना है एंड I6 इज 7. देन फाइंड द वैल्यू ऑफ I4, देन I4 इक्वल टू 6. मीन्स करेक्ट आंसर इज 6. नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट इज द इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस इन माइक्रोफैराड फॉर द सर्किट गिवन बिलो. आपको एक सर्किट डायग्राम गिवन है, आपको कैपेसिटेंस फाइंड करना है. ओके, वेयर राइट आंसर इज 4.32. Solution in next slide, where in step first 20 and 30 microfarad both are in series, dono series mein hai, aapko pata hai capacitance ki condition mein series mein formula lagta hai C1 into C2 upon C1 plus C2 equal 20 into 30 upon 20 plus 30, then we will get 12 microfarad. Okay, next step second, up 12 microfarad and 20 microfarad both are in parallel. पैरेलल में कैपेसिटेंस की कंडीशन में ऐड करते हैं, देन 12 प्लस 20 इक्वल 32 माइक्रो फैराड. ओके, देन 32 माइक्रो फैराड 10 एंड 10 बोथ आर इन सीरीज. सीरीज में कैपेसिटेंस का फॉर्मूला अगेन सी इक्वल C1 इंटू C2 C3 अपॉन C1 C2 प्लस C2 C3 प्लस C3 C1. देन पुट द वैल्यू हियर 32, 10 एंड 10 बोथ आर इन सीरीज. ओके, 32 इज C1 एंड 30 and 10 is C2 and where 10 is C3. Okay, put the value, then we will get 4.32 microfarad. Okay, this is the answer. Now next question, what will the equivalent resistance in ohm for the circuit given below? Aapko ek circuit diagram given hai, aapko R equivalent find karna hai. Okay, then solution in next slide. Now in figure number first, you can see 6 and 8. Back से लेते हैं, AV given है, पीछे से लेंगे 6 and 8. Current divide हो रहा है, divide की condition में, resistance parallel condition में होते हैं. You know very well, where 6 and 8 both are in parallel. Okay, parallel condition में resistance का formula होता है, R1 into R2 upon R1 plus R2, then 6 into 8 upon 6 plus 8 equal to 3.4. Where in figure number second, 3.4 and 10 both are in series. Series condition में resistance add करते हैं. In figure number third, 3.4 plus 10 equal to 13.4. Where 13.4 and 6 both are in parallel condition because current divide हो रहा है, divide की condition में parallel condition. In figure number 4, 13.4 into 6 upon 13.4 plus 6 equal to 5.72. Now in figure number 5, 5.72 and 8 ohm both are in series, series में resistance add करेंगे, then you will get 13.72. Where 13.72 and 6 both are in parallel condition, then formula R1 into R2 upon R1 plus R2 equal to 4.17. Where
4.17 and 2 both are in series, then we will add this, you will get 6.17. Where 6.17 and 6 ohm both are in parallel, then you will get 3.04. Where 3.04 and 4 ohm both are in series because same current flow ho raha hai, then 3.04 plus 4 equal to 7.04 means correct answer is 7.04. Where next question, what is the value of Norton resistance in ohm between the terminal A and B for the given Norton's equivalent circuit? आपको एक सर्किट डायग्राम गिवन है, आपको बाय नॉर्टन थ्योरम से RN फाइंड करना है, ओके? वेयर आपको एक बात याद रखना है, जब भी नॉर्टन थ्योरम की बात आती है, RN मींस जो आपका लोड रेजिस्टेंस होता है, लोड रेजिस्टेंस हियर AB, ओके? AB आपका लोड रेजिस्टेंस है, मींस आप इसे क्या करेंगे, आप इसे शॉर्ट करते हैं, ओके? ये थेवेनिन थ्योरम का अपोजिट होता है, थेवेनिन थ्योरम में आप ओपन करते हैं, हियर वी विल शॉर्ट दिस, ओके? आप इसे शॉर्ट करेंगे एंड वोल्टेज सोर्स हमेशा शॉर्ट होता है, जब भी आपको RN फाइंड करना है, मींस रेजिस्टेंस फाइंड करना है, आपके सर्किट में सिर्फ रेजिस्टेंस लगे होना चाहिए, देन वी विल शॉर्ट वोल्टेज सोर्स एंड लोड रेजिस्टेंस, ओके? हियर यू कैन सी मैंने लोड रेजिस्टेंस मींस AB को शॉर्ट कर दिया है एंड वोल्टेज सोर्स शॉर्ट कर दिया है, देन 4 एंड 8 बोथ आर इन पैरेलल कंडीशन बिकॉज करेंट विल बी डिवाइड वेयर 2 इन सीरीज, देन वी विल फाइंड RN, RN इक्वल टू 4 इंटू 8 अपॉन 4 प्लस 8 बिकॉज पैरेलल की कंडीशन में फॉर्मूला होगा R1 इंटू R2 अपॉन R1 प्लस R2 प्लस सीरीज कंडीशन में ऐड करते हैं प्लस 2, देन यू विल गेट 32 अपॉन 12 प्लस 2 इक्वल टू 2.6 प्लस 2 इक्वल टू 4.6 ओम, दिस इज द राइट आंसर. Now, next question, determine the value of current in ampere through both resistor of the given circuit. Means, आपको एक circuit diagram given है, आपको 10 ohm and 20 ohm में current find करना है. Here, direction already given I1 and I2, okay? Means, आपको I1 find करना है, 10 ohm में I1 current flow हो रहा है and I2 find करना है in 20 ohm. Now, here you can see, मैंने diagram बना लिया already. Then, यहाँ पर I1, I2 already given है, इसलिए मैंने I1 dash and I2 dash current direction ली है, okay? आप इसे KCL से भी solve कर सकते हैं, KVL से भी solve कर सकते हैं. KVL का फंडा क्या है? First, we will take mesh, okay? In mesh first and in mesh second. मैंने already name दे दिया है, आपके पास 2 mesh है, mesh first and mesh second, okay? In step first में आप देखेंगे, in mesh first apply KVL. Apply KVL means KVL का फंडा क्या कहता है? Equal IR. Where we will see equal 20, 20 equal IR. I means फर्स्ट मैश में कितना करंट फ्लो हो रहा है, फर्स्ट मैश में रेजिस्टेंस है 10, 10 ओम में करंट फ्लो होगा I1 डैश एंड I2 डैश. ये हमने डायरेक्शन ली है I1 डैश की एंड I2 डैश की, करंट हमेशा कैसे फ्लो होता है, पॉजिटिव टू नेगेटिव, इसलिए मैंने क्लॉकवाइज डायरेक्शन ली है एंड इन सेकंड मैश पॉजिटिव टू नेगेटिव, देन वी विल टेक क्लॉकवाइज डायरेक्शन, ओके? नाउ इन मैश फर्स्ट 20 इक्वल 10 बिकॉज मैश फर्स्ट में रेजिस्टेंस है 10, अब 10 में कितना करंट फ्लो रहा है, 10 में I1 करंट भी फ्लो है, सॉरी I1 डैश करंट भी फ्लो है, I2 डैश करंट भी फ्लो है, बट बोथ डायरेक्शन आर सेम, ओके? यदि करंट की डायरेक्शन सेम है देन वी विल टेक माइनस साइन, इफ करंट डायरेक्शन आर डिफरेंट देन वी विल टेक प्लस साइन, सेम डायरेक्शन है इसलिए I1 डैश माइनस I2 डैश. Then equation first 20 equal 10 I1 dash minus 20 I2 dash. In step second, in mesh second, step second में क्या है, mesh में E equal 10, then 10 equal 20 I2 10 I2 minus I1, because mesh second में 20 resistance भी है and 10 resistance भी है, 20 में I2 current flow हो रहा है and 10 में I2 and I1 दोनों current flow होंगे, but both direction are same, then we will take minus sign, okay? Then 10 equal 30 I2 dash minus 10 I1 dash. Solve equation first and second, then we will get I1 dash equal 3.5 ampere and I2 dash equal 1.5 ampere. Okay, आप इसे calculator से solve कर सकते हैं. आप इसे calculator से equations कैसे solve करेंगे? Description box में link देख सकते हैं. Where I1 10 ohm equal, I1 में I1 dash current भी flow था, I2 dash current भी flow था, equal to I1 dash minus I2 dash. Then 3.5 minus 1.5 equal to 2
एम्पियर। वेयर 20 ओम में करंट फाइंड करेंगे, 20 ओम में आई टू डैश करेंट फ्लो है, वेयर आई टू डैश इक्वल 1.5 एम्पियर। मीन्स करेक्ट आंसर इज 2 एंड 1.5। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन इज व्हाट विल द वैल्यू ऑफ थेवेनिन वोल्टेज इन वोल्ट, थेवेनिन रेजिस्टेंस इन ओम एंड द लोड करेंट इन एम्पियर अक्रॉस द लोड रजिस्टर इन द गिवन इलेक्ट्रिकल सर्किट। मीन्स आपको एक सर्किट डायग्राम गिवन है, आपको थेवेनिन थ्योरम से लोड रेजिस्टेंस RL, थेवेनिन करंट ITH एंड VTH फाइंड करना है। हियर यू कैन सी थेवेनिन थ्योरम का आप फॉर्मूला अच्छे से याद कर लीजिए, ITH इक्वल VTH अपॉन RTH प्लस RL। ओके वेयर फर्स्ट वी विल फाइंड RL। RL आपको ऑलरेडी हमेशा गिवन होगा, जिस लोड रेजिस्टेंस में आपको करंट फाइंड करना होता है वही आपका RL होता है। मीन्स RL इक्वल 5 ओम। Now we will find RTH. Okay, in case second you can see RTH find करने के लिए आपके सर्किट में सिर्फ रेजिस्टेंस कनेक्ट होना चाहिए। If we have voltage source then we will short this and load resistance we will assume this. Means load resistance को आप हमेशा assume करेंगे and voltage source short कर देते हैं। Short करना means voltage source हटाकर किसी वायर से connect कर देना। Then here you can see in case second RTH equal 20 and 30 both are in parallel condition, parallel में current divide होगा, then 20 into 30 upon 20 plus 30 formula है R1 into R2 upon R1 plus R2 plus 10, because 10 series में होगा, then you will get RTH equal 22 ohm. Now in case third we will find VTH. VTH find करने के लिए आपके circuit में voltage source लगे होना चाहिए, then again मैं voltage source लगा देती हूँ 100 volt. अब आप इसे KCL से भी सॉल्व कर सकते हैं, KVL से भी सॉल्व कर सकते हैं, बट वी विल सॉल्व बाय KCL। ओके KCL का फंडा क्या कहता है, आप क्या करते हैं सारे आउटगोइंग करंट मान लेते हैं। मींस फर्स्ट अब मैंने VTH कैसे लिया है, ए बी नोड पर VTH आप कैसे लेंगे, जिस लोड रेजिस्टेंस में करंट फाइंड करना होता है उस नोड का वोल्टेज होता है VTH। मींस ए बी नोड का वोल्टेज होगा VTH एंड अदर नोड के वोल्टेज को मैं V1 ले लेती हूँ। देन अप्लाई KCL, V1 माइनस 100 अपॉन 20 प्लस V1 अपॉन 30 प्लस V1 माइनस VTH इक्वल टू 0। ओके एंड सेकेंड इक्वेशन VTH माइनस V1 अपॉन 10 इक्वल टू 0, देन यू विल गेट VTH इक्वल टू V1 इन केस फर्स्ट। ओके अब सेकेंड इक्वेशन मैंने आपको ऑलरेडी बता दी है, अभी अब आप V1 की जगह VTH पुट कर सकते हैं, देन यू विल गेट 3 VTH माइनस 300 प्लस 2 VTH प्लस 6 VTH माइनस 6 VTH अपॉन 60। ओके ये आप इसे सॉल्व कर लेंगे आपको इजिली मिल जाएगा, देन VTH इक्वल टू 60 volt। नाउ हियर अब आपके पास VTH की वैल्यू है, RTH है एंड RL है, पुट दी वैल्यू इन ITH। ओके ITH फॉर्मूला आप पुट करेंगे, ITH इक्वल 60 अपॉन 22 प्लस 5 इक्वल टू 60 अपॉन 27 इक्वल टू 2.22 एम्पियर। दिस इज VTH, दिस इज द वैल्यू ऑफ करेंट वोल्टेज एंड RTH। नेक्स्ट क्वेश्चन द एल्जेब्रिक सम ऑफ द इलेक्ट्रिक करेंट मीटिंग एट अ कॉमन पॉइंट इज कॉल्ड जीरो। ओके KCL का फंडा क्या कहता है, जो एल्जेब्रिक सम होता है एक कॉमन पॉइंट पर मिलता है जिसे आप जीरो कहते हैं। ओके वेयर नेक्स्ट क्वेश्चन विच ऑफ द फॉलोइंग लॉ इज बेस्ड ऑन द कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी, KCL, KVL, ओम्स लॉ, कूलम्स लॉ। ओके आप सभी जानते हैं KVL लॉ क्या कहता है, इज बेस्ड ऑन कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी। दिस इज पार्ट फर्स्ट, वी विल अपलोड सून पार्ट सेकंड। ओके थैंक यू फ्रेंड्स, इफ यू हैव एनी प्रॉब्लम यू कैन लीव कमेंट्स।